तो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले जा रहे थे कि आपको अचानक आवाज़ आई, या रसूल अल्लाह। तो आपने इधर उधर देखा तो आपको कोई नज़र नहीं आया। आपको फिर आवाज़ आई, या रसूल अल्लाह। तो फिर आपने देखा तो एक हिरनी आपको पुकार रही थी। वो हिरनी रस्सी के साथ बंधी हुई थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके करीब गए और पूछा कि क्या हुआ। तो हिरनी बोली, या रसूल अल्लाह, आपके कुछ साथी मुझे पकड़ लाए हैं। या रसूल अल्लाह, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, वो भूख से तड़प रहे होंगे, आप मुझे छोड़ दें, मैं उनको दूध पिलाकर वापस